ये हमारे विकास भाई लेथ इंजीनियरी से हैं। विकास खान, बरकत खान, जंग बहादुर, हैदर खान। ये आए हैं, नई नई फील्ड में उतरे हुए हैं स्क्रैपिंग के लिए। ये जब स्क्रैपिंग करते हैं तो कहते हैं दे स्क्रैपिंग, दे स्क्रैपिंग। और फिर इनके हंसी आती है। ये रहने वाले उन्नाव के हैं। इनको स्क्रैपिंग करने में बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत बहुत। डिजाइन दिख रही। ये भाई विकास भाई हमारे फैज़ाबाद में डिज़ाइन बनाने के लिए आए हैं प्लेनर मशीन की। विकास लेथ इंजीनियरी उन्नाव, लेकिन अब ये हो गए हैं फैज़ाबाद इंजीनियरी से। ये देखो।